अरे ये ट्रैक्टर ट्रॉली के पीछे से होकर कहाँ जाकर खड़ा हो गया बच्चों मिनी ट्रैक्टर। और ये क्या? अरे बच्चों देखो, इस वाले मिनी ट्रैक्टर के पीछे तो इसकी ट्रॉली भी नहीं है बच्चों। ये देखो, ट्रॉली नहीं है। ट्रॉली कहाँ चलेगी बच्चों इस रेड कलर के ट्रैक्टर की? और इसके आगे अरे ये क्या है? ओहो बच्चों, यहाँ तो वाइट कलर में सीमेंट की ईंटें हैं। वाह! और ये क्या है बच्चों? अरे देखो, यहाँ तो बच्चों ट्रॉली है, इस रेड कलर वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली। वाह! चलो बच्चों, हम इस ट्रैक्टर में इसकी ट्रॉली जोड़ेंगे और सीमेंट की ईंटों का ढेर को भर देंगे। वाह! और इस ट्रॉली के आगे अरे यहाँ तो एक और देखो बच्चों, एक और ईंटों का ढेर। वाह! और देखो बच्चों, अरे वाह, यहाँ पर भी ट्रॉली और इसके पीछे भी अलग ईंटों का ढेर है बच्चों। बहुत बढ़िया। और ये देखो बच्चों, एक मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली यहाँ पर भी है, इसके पीछे भी ईंटों का ढेर है। वाह! और ये देखो बच्चों, एक ट्रॉली तो यहाँ है और इसके पीछे भी ईंटों का ढेर पड़ा हुआ है। बहुत बढ़िया। और ये देखो बच्चों, इस वाली ट्रॉली के पीछे भी एक ईंटों का ढेर है। वाह! सभी ट्रॉलियों के पीछे बच्चों एक एक ईंटों का ढेर है। बहुत बढ़िया। चलो बच्चों, पहले इस ट्रैक्टर के पीछे इसकी ट्रॉली जोड़ते हैं। यहाँ पर खड़े हो जाओ मिनी ट्रैक्टर। वाह! और इसके पीछे बच्चों हम ये ट्रॉली जोड़ेंगे इसकी। चलो चलो, इसको जोड़ेंगे बच्चों। ये देखो, और इसमें भरेंगे बच्चों ये वाली सीमेंट वाली वाइट ईंटें। चलो चलो, ये देखो, और भरेंगे बच्चों। अरे वाह! और भर देंगे। ये देखो, और भरेंगे बच्चों। वाह! अरे ये देखो, यहाँ से तो ईंटें ख़त्म हो गई बच्चों और ट्रॉली भी पूरी भर गई। चलो मिनी ट्रैक्टर लेकर के जाओ, जाओ जाओ। वाह! गया एक मिनी ट्रैक्टर बच्चों। अरे ये देखो, अब इस वाली ट्रॉली में भरेंगे बच्चों। पहले ईंटें भरती हैं ट्रॉली में। ये देखो, और भरेंगे। वाह! ये देखो बच्चों, और भर देंगे सीमेंट वाली ईंटें। ये देखो, वाह! और भरेंगे। ये देखो बच्चों, देखो, ये ट्रॉली भी भर गई ऊपर तक, सारी ईंटें भी आ गई इसी में। चलो इसको जोड़ेंगे बच्चों ट्रैक्टर में। चलो चलो, चलो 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 चलो। वाह! देखो बच्चों, ये रहा इसका ट्रैक्टर। इसमें हमने जोड़ दिया है ट्रॉली को। चलो लेकर जाओ मिनी ट्रैक्टर। चलो चलो, जाओ जाओ, सीमेंट की वाइट ईंटें लेकर जाओ। वाह! धीरे धीरे गया बच्चों मिनी ट्रैक्टर। अब देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। इसके पीछे तो ईंटों का ढेर। ट्रॉली कहाँ है? ओहो ये देखो, इस तरफ को मुंह करके खड़ी है। चलो पहले इसमें ईंटें भरेंगे और बाद में ट्रैक्टर में जोड़ेंगे। चलो बच्चों, ईंटें भरते हैं। ये देखो, और भरेंगे बच्चों। वाह! ये देखो बच्चों, और भर देंगे। अरे वाह! देखो बच्चों, ये ट्रॉली भी भर गई और ईंटें भी ख़त्म हो गई। चलो इसको ट्रैक्टर में जोड़ेंगे। ये देखो, जोड़ दिया बच्चों इस ट्रॉली को भी। वाह! चलो चलो मिनी ट्रैक्टर लेकर के जाओ, जाओ जाओ। वाह! गया बच्चों मिनी ट्रैक्टर। अब देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर की बारी आ गई। इसकी ट्रॉली देखो बच्चों, यहाँ पर खड़ी है। चलो चलो मिनी ट्रैक्टर, अपनी ट्रॉली को जोड़ो। हम इसमें ईंट भरेंगे बच्चों। पहले सीमेंट वाली वाइट ईंटें। ये देखो, वाह! और भरेंगे। ये देखो, वाह! देखो बच्चों, भर गई ये ट्रॉली। चलो चलो, इसको भी जोड़ेंगे। ये देखो, चलो
भरी हुई ट्रॉली को ले जाओ मिनी ट्रैक्टर। वाह, अब देखो बच्चों, यहाँ पर भी ईंटों का ढेर और देखो ट्रॉली के पीछे भी ईंटों का ढेर। चलो इसको भरेंगे ट्रॉली में। चलो चलो बच्चों, इसको भरेंगे हम तो। ये देखो, और भरेंगे। वाह, और भरेंगे बच्चों। ये देखो, वाह, भर गई बच्चों ट्रॉली। चलो मिनी ट्रैक्टर आगे आ जाओ जोड़ने के लिए। चलो बच्चों, इसको जोड़ेंगे। ये देखो, वाह, चलो वाइट ईंटें लेकर जाओ सीमेंट की। जाओ जाओ, बहुत बढ़िया। अब देखो बच्चों, ट्रॉलियों के बीच का ईंट का ढेर बच गया है। कोई बात नहीं है बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय।